अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय किचन। हम कराची आए और दूध दुलारी ना खाएं, ऐसा कैसे हो सकता है। दूध दुलारी कराची की बहुत ही मशहूर डिश है। आइए आज मैं आपको दूध दुलारी बनाना सिखाती हूँ। इसके लिए आप सबसे पहले 2 किलो दूध लेकर उसको अच्छी तरह से उबाल लें। अब आप एक प्याली में 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालें और इसको थोड़े से पानी में हल कर लें। अब ये कॉर्नफ्लोर आप दूध में डालें और मुसलसल चम्मच हिलाते रहें। अब हम इसमें हाफ प्याली चीनी शामिल करेंगे। इसको तकरीबन 15-20 मिनट तक पकाएंगे। 15-20 मिनट पकाने के बाद आप इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए रख दें। दूध को मैंने रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया है। अब मैंने इसके अंदर डालने के लिए जो रंग बिरंगी सेवइयाँ होती हैं, इनको पानी में उबालकर ठंडे पानी से खंगाल कर निकाल लिया है। 1 प्याली फ्रेश क्रीम, कॉकटेल 1 डब्बा, ये मिक्स फ्रूट कॉकटेल है, चमचम 6-7 दाने। अब हम इसमें सबसे पहले सेवइयां डालकर मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें फ्रेश क्रीम डाल देंगे, इसको अच्छी तरह से हिला देंगे। अब ये कॉकटेल भी इसमें शामिल कर दें, चमचम भी इसमें शामिल कर दें। जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो हम इसमें जेली शामिल कर देंगे। अब हम इसको सर्व करने के लिए एक बाउल में निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार सी दूध दुलारी तैयार है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर करते रहिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।